फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं शमी के बहुत ही खूबसूरत ऑस्पिशियस एंड मेडिसिनल प्लांट को। और वास्तु के अनुसार ऐसी मान्यता है कि अगर हम इस प्लांट को घर से निकलते समय राइट हैंड साइड पे लगा के रखें तो घर में हमेशा गुड हेल्थ, वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी आती है। और वीडियो अच्छी हो तो लाइक